अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे, खैर खैरियत होंगे। तो यार अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। हमारा मुर्गा वहाँ पे चढ़ा हुआ है और मैं इसका नाम भी आपको बता देता हूँ। मैंने 2 मुर्गों के नाम रखे थे, मगर अब मैंने फाइनल मुर्गा काट लिया। पहले आपको याद होगा मैं कह रहा था रेड वाला अच्छा है, मगर मुझे वो थोड़ा ढीला ढीला लगा। क्यों थोड़ा ना वो ये लंबा भी है, देखिए लंबा भी है और ऐसे गुस्से में रह रहा है ये भी। इसका नाम मैंने रखना है यार सुल्तान रखना था। और वो वाला मुर्गा था ना रेड, उधर कहीं फेर रहा है, अभी आपको नहीं नजर आएगा। उसका नाम मैंने रखना था गब्बर। तो अभी वो कंफर्म नहीं है, इन दोनों का नाम तो रख दिया मैंने। उसका नाम गब्बर हो गया। जब आएगा ना मैं आपको दिखा दूंगा कौन सा मुर्गा है। उसका नाम गब्बर है, इसका नाम सुल्तान है। और अब अभी ये भी आपको बताता हूँ इधर खड़ा क्यों हुआ है। ठीक है, मैं बताता हूँ आपको यार। वो एक मिनट, वैसे हमने ना कल्लों को निकाला है ना, मतलब हमारी अंडा बच्चों वाली मुर्गी को। तो ना उसके लिए इधर खड़ा हुआ है। तो अभी पता नहीं कल्लो कहाँ है, कल्लो भी नहीं नज़र आ रही। कल्लो है यहाँ पे नहीं, फंस गई है, ऊपर से गिरी है ना ऐसे। तो अभी मैं इसको निकालता हूँ, आपको दूसरी बात बताता हूँ। गुजे हमने निकाल दिए हैं बाहर तीनों, और ये भी खाली हो गया। हमने बस ऐसी मुर्गी बंद की हुई है क्योंकि लड़ाई कर रहे थे। और हमने सारे चूजे एक में काट दिए यार। देखें यार कितने ज़्यादा हो गए, माशाल्लाह माशाल्लाह से। सील के भी अंदर ही हैं। और अभी तक यार आपने दुआ करना यार, बढ़ जाने लग पड़े ये लोग। और वो देखें यार वो चूज़ा माशाल्लाह से कितना बड़ा हो गया यार, गूस से भी भरा लग रहा है, गूस के बच्चों से। ये गूस के जो बच्चे हैं ना, उनका समझ नहीं आती मुझे। ये ना मुर्गियों के बच्चों के पर खाते हैं, मुझे समझ ही नहीं आ रही। अभी ना मैं सारी चीज़ें साइड पर करता हूँ और ना कल्लों को निकालता हूँ, मारी ना जाए। दोस्तों सारी चीज़ें ना मैं इधर करता हूँ पहले। कल्लो निकल आएगी तो वाला वो बड़ा है, इसको इधर यार। दोस्तों कल्लो निकलने की कोशिश तो करी है, मगर अभी तक मैं दिखा देता हूँ आपको। आगे बाले पड़े हुए हैं, ये देखिए अभी तक ना आगे ही बाले हैं। तो अभी ना फिर से आगे कुछ करते हैं और अब निकल आएगी है, निकल आई यार दोस्तों। चलते ही बहुत यार, बच्चों की केयर तो बहुत ज़्यादा करती है ये। देखें अभी तक फिर बच्चों के पास चली गया, इधर चली गया तू भी। तो यार कुछ करते हैं, इसका भी जब मैं फिर से लगा देता हूँ ताकि अंदर ना जा पाए वापस। तो भी मैंने ना बाले रख रहा था और ये देखें मैंने देखा इसकी गर्दन पर ना जख्म है। तो यार ये ना बड़ी चवल है, ये मार देती हैं अपने को भी, बच्चों को भी। इन्होंने पैर रख दिया तो बाबा ने किया कटे। मैं गया था कहीं पर, बाबा ने कटे किए हैं। और बाबा ने ये भी बताया कि ना इन्होंने अपना एक बच्चा भी मार दिया। तो यार ये पता नहीं अब इनका क्या होगा। है भी 5-6 किलो की बच्चा, तो फिर 1 ग्राम का भी नहीं होगा। तो मार दिया इन्होंने। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ जो मुझे भी गाँव जाकर सरप्राइज़ मिला था बाबा से। अभी यार दिखाता हूँ आपको। तो मेरे लिए भी सरप्राइज़ था, बाबा के लिए भी सरप्राइज़ था। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, क्या पता। ये देखें, ये है सरप्राइज़, ईगल है। तो यार ये ना कल या परसों मिली है बाबा को, तो बाबा ने बंद कर लिया। आपको मैंने बताया था, मैं घर पे नहीं था। तो ये हमें ईगल मिली है ना, ये अभी है बच्चा। मैं आपको बता दूँ बच्चा है ये। बाबा को इनका पता है कैसे पता लगाते हैं बच्चा या बड़ा है। मगर मुझे बाबा ये भी कह रहे हैं ऊपर से ना, उस पर में मैंने आपको बताया होगा घोंसला था ईगल का। इधर ना घोंसला था ईगल का, तो ये मेरा वहीं से गिर गया होगा। तो बाबा ने इसको पकड़ लिया, इसको एक दिन खाना डाल दिया था, मगर आज नहीं समझ आ रही। आज बोटी भी नहीं है ना, समझ नहीं आ रही इसको क्या डाले। तो हमारा दिल कर रहा है ना, अभी कंफर्म नहीं पता, इसको ना रस्सी से ना ऊपर छोड़ देंगे बांध के। क्योंकि अभी छोटा है ना, अभी क्या पता इसके उड़ने भी ना हो, नीचे गिर जाए वक्त मर जाए, तो इसके उड़ने भी ना हो तो फिर क्या करेंगे। रस्सी बांध के इसको रख देंगे। इसकी माँ तो कुछ खिला ही देगी ना इसको, इसकी माँ भी इधर आती है
मगर भाग जाती है फिर से डर के। हम आते हैं ना तो भाग जाती है डर के। पहले नहीं डरती थी, पहले तो हमें मार के चली जाती थी मगर अब पता नहीं क्यों डर रही है। और पता नहीं अब हम बटेरों का क्या करेंगे यार, ये इनकी को समझ ही नहीं आ रही। जब हम कहते हैं अंडे नहीं दे रहे और ये देना स्टार्ट हो जाते हैं, जब हम कहते हैं अंडे देने लग पड़े दिन को छोड़ देते हैं, नहीं भी बक रहते हैं, फिर ये अंडे देने लग पड़ते हैं और अंडे देना देते ही नहीं हैं। पता नहीं इनका क्या करेंगे। अभी आज अंडा दे रही थी, मिठू मियाँ हमारा चला गया अंदर वापस। और यार आपको बता दो इसके अंडे ख़राब हो गए थे। अभी वो ऊपर वाली ने अंडा दिया है मैंने, तो देखें उसके निकलती हैं बच्चे या नहीं। बस दोस्तों कल्लो मैंने पकड़ लिया। मैं ऐसा मैं ये सेकंड टाइम पकड़ रहा हूँ कल्लो को। पहले जब आई थी तब पकड़ा था, छोटे होते छोटी जब बड़ी होगी अब तब पकड़ा इसको। और माशाल्लाह से ना इसकी आँख भी वाइट है। तो और कभी कभी मुझे शौक होता है ये सील है, नलियाँ भी इसकी देखे ना काली है थाई की तरह, कलर भी वैसा ही है इसका। एक बार ना मैं देख लेता हूँ स्किन कैसी है, वरना मुझे तो सील लगती है। अभी ना इसका कलर भी देखते हैं, मतलब स्किन का कलर थोड़ी वाइट है, ये पिंक है। आपको एक और बात बता दूँ, सील जो होता है ना उसका कलर उसका स्किन मतलब कि नलियाँ आपने चेक कर ली, हमने आँख चेक कर ली, ठीक है। दूसरी चीज़ आपने मतलब आखिरी चीज़ आपने चेक करनी है कि उसकी स्किन अगर वाइट ना हो तो वो सील नहीं होगा। ये इधर से भी चेक कर लेता हूँ मैं यार, बस वाइट हो नहीं यार, ये पिंक की है थोड़ी बहुत, ये पिंक है। अभी मैं आपको मैडम की भी पकड़ के चेक कराऊंगा इसकी किस तरह की है। ये होते हुए तो यार अभी ना नीचे ये बड़ा तंग करता है मुझे, थोड़ा ये भी मोड़ पे आया हुआ, इसको मार भी पड़ी हुई है ना घूस से, तो अब ये प्यारा नहीं रहा। अब तो ये थोड़ी कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा, घूस से साइड पे रहेगा ना ये बिल्कुल प्यारा होने लग पड़ेगा। देखें थोड़ा थोड़ा ना पर ग्रीन आ रहे हैं इसके। तो यार अभी बहुत तंग कर रहे हैं मुझे। चला ठीक है, ये देखो ये मैंने इसको ऐसे किया, अब नहीं सारे बोले, ये देखो सारे बोले। ये दोस्तों मैंने मैडम को पकड़ के लिया और हमारा कैमरा मैन मेरी आपकी भी आ रही है। तो अभी मैं आपको इसकी स्क्रीन दिखाता हूँ। कल्लो की मैंने आपको दिखा दी थी, वो वापस आ गई है। मुर्गों से मार भी खाई, मार खिलाई हुई है इसने। तो यार इधर आ, ये देखें इसकी यहाँ से स्किन ग्रीन है, तो हम इसको वाइट ही कहेंगे ना, ग्रीन तो अब इसको कहेंगे नहीं। यहाँ से ये इनकी पिंक इसलिए होती है, यहाँ से मैं आपको कल्लो के भी इधर से दिखा रहा था, यहाँ से पिंक इसलिए है क्योंकि पास इनका पोटा है, इसीलिए पोट मतलब कि इनकी खाना स्टोर होता है। तो यार इधर से भी गर्दन जैसे हमारा पेट है तो इनका पोटा होता है मैं गर्दन से भी यार इसके बाल बहुत ज़्यादा है, मगर देखे गर्दन से भी वाइट है। ये इसका तो कंफर्म पता है ये सील है, जैसी इसने लड़ाइयाँ की हुई हैं ना पिछली वीडियो में, ये तो मेरी आपको को भी पता है कितनी इसने लड़ाइयाँ की हैं, बहुत सही सील है। इसको बहुत तंग करते हैं और मगर फिर भी इसने भेदभाव के साथ मिलके लड़ाई में अंडा भी दिए, कुड़क में बच्चे भी निकाल दिए इसने। बहुत अच्छी मुर्गी है यार, मगर ये देखो ये देखें आगे अब थोड़ी मगर ये बुढ़ी है, मगर अभी तक मुर्गी अच्छी है। मेरा मन से तो ये यंग ही मुर्गी है, मगर थोड़े 3-4 इसने कर दिए हुए हैं इधर अंडे दे रही 4 बार। इस बार इसको कोई मुर्गा नहीं सही मिला, वरना इस बार भी उसका कुड़क करवाते हैं। ये जो बड़े बड़े बच्चे हैं ना सारे उसके यहाँ, ये हाँ जी सारे पता होगा आपको। और मैंने आपको बता दिया जो मुर्गा रखना है कंफर्म नहीं है अभी यार। तो यार कल्लो को विजिट करते हैं, बार बड़ी गिराया जाती है हमें, इसकी वजह से काजल को भी बांध के आगा बनना, ये दोनों ने लड़ाई कर रही थी। वरना होता है वरना नहीं होता। अब इसका ना कहीं छोड़ते हैं, काजल भी इसकी वजह से बांधा है। गूजों का भी ना यार कोई समझ नहीं आती, पता नहीं है क्या, कभी पीछे पड़ जाती हैं, कभी खा कर तीन खाना दो समझ में कुछ नहीं आती। क्या कल्लो का ना थोड़ा बच्चा दूर आगे ना कड़क तोड़ेंगे, हम ऐसे नहीं कड़क तोड़वाते, पानी मुँह पर गिराते हैं, गोते लगाते हैं, उससे ठंड लग सकती है और ये बीमार हो सकते हैं, तो गलत हो सकता है ना। हाँ मैडम का भी आपको याद होगा, उससे कुड़क मिला था, तो भी उन्होंने पानी वानी कोई नहीं लगवाया उसको, बस ऐसे ही ठीक होगी थी। इधर आती इसको ना ऐसे करके आपको याद होगा हमने यहाँ पे पनीरी लगाई थी, मगर पनीरी तो खराब होगी सारी, मगर हमने बस 2 पौधे निकले दरमियान। हाँ तो ये तो बीज ही है ना, ये बीज है, जो बीज है ना वो बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं। और ये बंदूक की कल के खेल रहे हैं, जुम्मा करते जा रहे हैं,
ये देखें सारे पौधे निकले। ये पहले वाले पौधे ना इधर निकले थे, मगर ये थोड़े थोड़े ना इनको देख देख के ये भी निकला है। इनको देख देख के ये भी निकला है। पहले पहले पौधे ये निकले थे मगर मुर्गे ने खा दिए थोड़े थोड़े, अब ये सारे निकल रहे हैं इनको देख देख के। और आज हम अपने फूल भी दिखाते हैं यार, फूल भी आपको दिखा देते हैं माशाल्लाह से। ये कितने प्यारे लग रहे हैं, देसी गुलाब है और ये सारे देसी गुलाब हैं। ये सारे भी मुरझा गए हैं, मुरझा गए हुए हैं क्योंकि बारिश वो नए निकले हैं। सुबह सुबह कलियां गिरी थी ना तो ये थोड़े पत्ते नीचे गिर गए। इतने ज्यादा फूल निकले हैं ना, वाइट से फूल वाइट लेके आए थे मगर ये पिंक निकले हैं। मगर ये कितना भी प्यारा निकला हुआ है। मगर ये भी बहुत खूबसूरत लगते हैं यार। कोई नहीं, ये सब मिला मगर खूबसूरत बहुत है यार। और ये हमारा येलो वाला भी निकला है माशाल्लाह से, ये बहुत प्यारा लग रहा है। मगर यहाँ से ना यहाँ से ढकले ने खा लिया। हाँ हमारे टकले ना वो फूल खा जाता है। खा दिया ये बड़ा कोई ना क्या कहें इसका, लेके आते हैं फूल ही खाता है। मसरूफ हुए ये भी इन दोनों ने मिलके खाना फिर। ये भी आधा हो गए। हाँ बांध रखेंगे ना। एक तो यार हमारे मिस्त्री भाई नहीं आ रहे खुदे बनाने वाले, आधा काम करके जाते हैं आधा। ये अब अगले साल ही बनेंगे, वो भी अगले साल बना रहे, ये भी अगले साल बनेगा। यार अभी तक इन तीनों पे फूल ही है, पता नहीं क्यों। ये बाबा ने देखे प्यारा बहुत प्यारे काटे हैं, ये बहुत प्यारा कट है। ये इनका ये भी काटे मेरे ख्याल से। हम तो गए वो भी काटे थे, हम तो गए थे मगर बाबा ने बाद में काट दिया होंगे। नहीं काटे ये वाले नहीं काटे। फूल जिन पे थे उन पे नहीं काटे और बाबा ने इनकी भी थोड़ी बहुत कटिंग करा दी। हाँ करी है, ये देखो ना ये कटिंग की है, देखो उधर से जहाँ से कटिंग की है ना वहाँ से ज़्यादा पत्ते निकलेंगे, एकदम से सारे इकट्ठे निकलेंगे। ये देखो ना ये भी कटिंग नहीं हुई, ये सारों को काट कर दिया। ये वाला पौधा हमारा छोटे रह गया और यहाँ पे जो था ना वो सूख गया है। वो सूख गया था। वो माली भाई जो गए थे ना ठीक की क्यारियाँ वो उन्होंने निकाल के फेंक दिया था। वो सूखा हुआ सारा ना ग्रोथ कर रहा था, उसकी जान खत्म हो गई थी बिल्कुल, एक पत्ता भी नहीं आया। और ये भी हमारे यार पौधे हैं, ये बहुत खराब हो गया, इनको सब खाते रहते हैं सारे। अब ये बस एक बड़ी बड़े हो जाएंगे फिर नहीं ये खा सकेंगे। ये चुपते भी हैं ना कभी कभार। नहीं ये नहीं चुपते, वो दूसरे इन नौके खा लिए उन्होंने। हाँ नौके खा लिए उन्होंने यार, कुछ कोई इनका बन नहीं सकता। जब पहले पहले आए थे इतने प्यारे थे। हमारे लीमू भी लेडी बग यार, हम छोटे थे बहुत खेलते थे, हम कहते थे जार में इकट्ठी करेंगे। कौन गई ये जा रही है नहीं नजर आएगी कैमरे में। ये आ गई यार, जब ये हमारे इधर आती थी हमें बुदबुदी होती थी। ओ ये आ गई, छोड़ दो अब इसको छोड़ देते हैं। ओ चली गई यार, हमने ईगल का बच्चा पकड़ लिया है, हम इसका और ईगल हमें तीसरी बार आने लगी है, तीसरी बार आने वाली है। तो बाहर से कैमरा दिखाते हैं। अभी कहाँ गई है, थोड़ा सा दिखाओ इसका। ऐसा अभी हम इसका ज़ात काट देंगे, मैंने पकड़ा हुआ है। अभी आपको ये भी आवाज़ें आ रही है ईगल की आ रही है। अभी छोड़ने लगा हूँ मैं छोड़ने लगा। ओ जा रहा है यार माशाल्लाह, चला गया हाथ से, चला गया। किधर गया? अपने वापस घोंसले में जाके बैठ गया। वो है, वो क्या, वो निकला। सारे इकट्ठे हो गए, सारे इकट्ठे हो गए ना, तो अब वो गायब हो गया। मगर यार छोड़ दिए हमने, बहुत मज़ा आया। कुछ दिन हमारे घर में, मगर हमने फिर कहा छोड़ देते हैं। ये जो आगे जा रहा है ना, वो जा रहा है ये। हाँ, इसके पर थोड़े खराब है ना। सही है, नहीं सोने भी नहीं हो रहा, पता नहीं कौन सा। ये ऐसी उड़ती हैं। वो बच्चा तो वो बैठा हुआ है, वो छोटा सा रहा यार दोस्तों, वो बैठा हुआ है। हमें गलत लग रहा था, वो बैठा होता है। और यार मैं जैसे ही बाहर गया ना, ईगल मेरे मुंह से ऐसे हो गई। मगर हम नीचे से लेके आ रहे थे तब भी ईगल आ गई थी सर पे। ईगल आ गई थी, मगर मैं जैसे ही छत पे आऊँ ना, फिर हम अंदर हुए हैं यहाँ पे, फिर ईगल आई है। मैं ऐसे था, अभी मैंने मुंह बाहर निकाला तो ऐसे होके गई। शुक्र अल्लाह का मैं तो बच गया हूँ। और ईगल का बच्चा वहाँ पर जाके बैठ गया। अपने कबूतर भी दिखा देते हैं वह कैसे हैं। मैंने बाबा से पूछा था यार, इन्होंने अंडे तो दे दिए हैं, अब इनको खोले ना। बाबा कहते हैं नहीं, अभी बंद ही रहने देते हैं। तो यार देखें क्या करते हैं। अब इनका बच्चा निकालेंगे ना, फिर तो कंफर्म हो गया इधर ही रहेंगे, क्योंकि बच्चे का इन्होंने फीड करानी होती है। तो बच्चे को छोड़ के नहीं जाते। और ये अपने घर के वो बहुत वफादार होते हैं। तो कबूतरों को पानी भी है, दाना बाबा ने डाल दिया है। तो यार अभी ठीक है। ये देखिए इसको कितना, इसको पता नहीं किसने मारा हुआ है। कबूतरों को तो पकड़ता है, ये इन्होंने नहीं मारा, मगर इन्होंने किसी को मारा। और ईगल अभी हमारे सिरों पे आ रही है और हम नीचे जाने की कर रहे हैं। ये आ रही है, अब क्यों आएगी हमारे पास? ये देखें, हमने तो इसका बच्चा दे दिया, इसको उसको मिल नहीं रहा होगा।